तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे अपने बिजनेस के बारे में। जी हाँ जी, आप ही से कह रहा हूँ मैं, क्या आप फोन यूज करते हो? तो आप फोन जो यूज करते हो, तो जितना आप फोन यूज करते हो उतना ही % चांस रहता है कि आपका फोन खराब भी हो सकता है। तो आप ध्यान से इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपके लिए हेल्प हो सकता है कुछ भी आपके लाइफ में। जी हाँ, तो अगर आप अपना फोन यूज करते हो और वो खराब हो जाता है तो इमीडिएटली कहाँ बनवाए, तो इस टॉपिक में हमने पहले वीडियो बना रखा है। आज कुछ अलग हटके बनाएंगे जो आप लोग को गिफ्ट देने के लिए मैं इस वीडियो में आया हूँ। जी हाँ, तो अगर आप लोग चाहते हो कि आपके फोन के साथ कुछ गिफ्ट आपको मिले, आपको कुछ कूपन फ्री में मिले, क्या आप चाहते हो कि आपका फोन फ्री में ठीक हो? जी हाँ, क्या आप चाहते हो? तो आप इस वीडियो को जरूर इन तक देखना। जी हाँ, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपका फोन खराब हो जाता है और आप हम लोग के साथ रिपेयर कराते हो, हम लोग के सर्विस सेंटर से रिपेयर कराते हैं, तो आपको फ्री में 1500 का जी 1500 का वाउचर फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगा। उसके बाद से ईयरफोन, बैक कवर चार्जेस कुछ भी आपको फ्री में मिल सकता है। जी हाँ।